पेश रोजाना मैं हूं स्मिता सिंह और फिट इंडिया हिट इंडिया के आज के वीडियो में आपको जानकारी देंगे एक जानी पहचानी लेकिन नजरअंदाज होने वाली समस्या की, जिसकी अनदेखी या लापरवाही कई बार बहुत सी हेल्थ प्रॉब्लम्स की वजह बन सकती है। नाम है ब्रॉक्सिज्म, मीन्स इनवॉलेंट्री हैबिचुअल ग्राइंडिंग ऑफ द टीथ टिपिकली ड्यूरिंग स्लीप, यानी दांतों को बिना अपनी इच्छा के घिसना या पीसना, खासतौर पर सोते वक्त। ये समस्या छोटे बच्चों में आमतौर पर देखी जाती है कि वे सोते वक्त यानी गहरी नींद के बाद भी अपने दांतों को लगातार घिसते हैं या पीसते हैं। अक्सर माता पिता इस समस्या को इग्नोर मारते हैं या इसे सामान्य आदत समझकर लापरवाह हो जाते हैं, लेकिन वास्तव में ब्रॉक्सिज्म आदत नहीं बल्कि शारीरिक अस्वस्थता का एक संकेत है और ये समस्या बच्चों के साथ साथ बड़ों में भी देखी जाती है। तो पहले बात बच्चों की करते हैं। अक्सर बच्चों के दांत घिसने या पीसने की परेशानी को कुछ माता पिता पेट में कीड़े होने का संकेत समझते हैं, लेकिन वास्तव में ये कई बार इस समस्या का होना पेट में कीड़े नहीं बल्कि दिमाग में बैठी चिंता हो सकती है, जिसके शिकार नन्हे बच्चे भी हो सकते हैं। ऐसा मैं नहीं कह रही, साइकाइट्रिस्ट बताते हैं, जिनके मुताबिक 3 साल की उम्र के बाद किसी को भी तनाव हो सकता है, बच्चों को भी। और बच्चों में तनाव का कारण हो सकता है पढ़ाई, क्लास वर्क या होमवर्क, उनको डांट डपट करना, ऐसी बहुत सी चिंताएं होती हैं जो उनके दिमाग को बोझिल कर सकती हैं, जिसका संकेत उसका रात को अपने दांतों को घिसना या पीसना हो सकता है। ऐसे में जरूरी है कि बच्चे को बैठाकर प्यार से उसके मन की बात को समझा जाए, जाना जाए कि कहाँ उसके दिमाग में ऐसी कोई चिंता या बोझ पल रहा है जो वो रात को नींद में अपना गुस्सा या तनाव दांत घिसकर या पीसकर व्यक्त करता है, वो भी बिना अपनी इच्छा के। क्योंकि बच्चे का नींद में दांत पीसना पेट में कीड़े हो सकते हैं, ये एक मिसकंसेप्शन यानी कि भ्रांति है। क्योंकि कई बार ऐसा सोचना कि दांत पीसने का संबंध पेट में कीड़ों से है तो दवा खिला दी जाती है, लेकिन समस्या खत्म नहीं होती, क्योंकि समस्या पेट में नहीं बल्कि दिमाग में घर कर रही होती है। अगर आपका बच्चा भी ऐसे संकेत देता है, यानी दांत पीसता है सोते हुए या दांत घिसता है, तो इसको अनदेखा करने की बजाय उसे गंभीरता से लें। पहले खुद बैठकर बच्चे से बात करें। परेशानी कम होती न दिखे तो किसी मनोरोग विशेषज्ञ से तुरंत सलाह लें। अब बात बड़ों की करते हैं। तो जैसा मैंने बच्चों के लिए बताया, यही बड़ों की नींद में दांत घिसने की समस्या भी हो सकती है। उसका कारण हो सकता है यानी कि मानसिक तनाव या मानसिक चिंता है जो आपको नींद में दांत घिसने या पीसने के लिए प्रेरित या मजबूर करती है। कई बार ब्रॉक्सिज्म यानी दांतों के पीसने की समस्या को स्लीप एपनिया से जोड़कर भी देखा जाता है, यानी नींद न आने की समस्या। यानी सीधा सा मतलब है कि ये तनावग्रस्त दिमाग के चलते नींद प्रभावित होती है और आप ब्रॉक्सिज्म जैसी परेशानी का शिकार होते हैं जो स्लीप एपनिया की भी वजह बनती है। उसके प्रभाव आप पर देखे जाते हैं। इसके चलते सुबह उठते हुए कई बार व्यक्ति को सिर दर्द महसूस होता है, गले में खरांश महसूस होती है, आधी पद्दी नींद आएगी तो गले की मांसपेशियों को आराम नहीं मिलता, न नींद में स्वस्थ सांसें आती हैं और दांतों के घिसने या पीसने से जबड़े की मांसपेशियां भी प्रभावित होती हैं और इससे सिरदर्द की परेशानी होना लाजमी है। तो इस समस्या से बाहर कैसे निकलें? कुछ बातों को खास तौर पर अमल में लाएं। इन समस्याओं को बढ़ाने में मदद करता है कैफीन, इसलिए एनर्जी ड्रिंक, चाय, कॉफी की आदत को कम करें, हो सके तो छोड़ दें। सिर में दर्द महसूस होने पर कई बार लोग चाय और कॉफी को ही ज्यादा तवज्जो देते हैं, जबकि ये समस्या सुलझाती नहीं उलझाती है। तो इन्हें कहें ना। और एक आदत जिसे बदलना है कि कुछ भी सोचते वक्त दांतों के नीचे कुतरने की आदत को छोड़ दें। ज्यादातर लोग क्या करते हैं, अपने ही नाखूनों को दांतों से कुतरते हैं। कुछ को पेन पेंसिल को दांतों में गड़ाने की आदत होती है, कुछ दांत के नीचे रबड़ या पेपर को कटकटाते रहते हैं। यानी रात में जो आप नींद में बिना अपनी मर्जी के करते हैं, दिन में वही सब चीजें आपको ये सब करने पर मजबूर करती हैं। इससे रात को दांत पीसने या दांत घिसने की समस्या और बढ़ सकती है। तो इन पर खास तौर से कंट्रोल करें। ऐसे रोगों से शरीर के घिरने के लिए जिम्मेदार होती है विटामिन और सप्लीमेंट्स की कमी। तो क्या करें? खाने में जंक फूड से बिल्कुल तौबा करें। कैल्शियम और मैग्नीशियम से भरपूर स्वस्थ आहार को ही आप अपने फूड में शामिल करें। फूड डाइट में ऐसी चीजें लें जिनमें मैग्नीशियम और कैल्शियम की मात्रा ज्यादा होती हो। सुबह का व्यायाम
और मॉर्निंग वॉक तमाम शारीरिक समस्याओं के निवारण में सहायक होता है। तो इन्हें अपनी दिनचर्या का हिस्सा जरूर बनाएं और दिन भर काम के खपने के बाद रात को सोते सोते टीवी, लैपटॉप, फोन पर चिपक कर यानी इन्हें देखते देखते सोने की आदत से भी परहेज करें। ये आदतें न सिर्फ ब्रोक्सिज्म या फिर स्लीप एपनिया बल्कि कई और शारीरिक समस्याओं के लिए जिम्मेदार हो सकती हैं। और हाँ, अगर ये एहतियातें बरतने के बाद भी आप खुद की नींद में दांत पीसने या दांत घिसने वाली समस्या में आराम नहीं पाते तो डॉक्टर की सलाह लेने से भी बिल्कुल परहेज ना करें। याद रहे, हर छोटी शारीरिक समस्या या किसी संकेत की अनदेखी किसी बड़ी स्वास्थ्य समस्या की वजह बन सकती है। इसलिए स्वास्थ्य का रखें पूरा ध्यान और हमेशा रहें फिट और फाइन। अभी फिलहाल के लिए इतना ही। अगले एपिसोड में एक और नया विषय है, उस पर पूरी जानकारी। अभी के लिए दीजिए इजाजत। नमस्कार। देखते रहिए देश रोजाना। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करिए, वीडियोज को लाइक और शेयर करते रहिए। नमस्कार। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए देश रोजाना का YouTube चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही देश रोजाना की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।